दोस्तों, टोटल सॉल्यूशन मिलान में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज का मिलान में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों, आज का वीडियो एक यूबॉन का ब्लूटूथ नेक बैंड के ऊपर है। तो दोस्तों, इसका मॉडल नंबर है 3987। तो इस मॉडल का ये हेडफोन का वायर जो है दोस्तों, ये देखिए दोनों वायर ही टूट गया है। तो दोस्तों, इस ब्लूटूथ नेक बैंड को हम अपग्रेड करेंगे, थोड़ा सा इसको मजबूत और टिकाऊ बनाएंगे। तो वीडियो को आगे देखते रहिए और चैनल का वीडियो अगर अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो दोस्तों, ये देखिए एक ये ईयरफोन का मेन कॉर्ड है। तो इसको ही हम काट के इसमें लगाएंगे। ये थोड़ा मोटा है, तो इसके अंदर जो वायर रहता है दोस्तों, कभी कभी 3 वायर आता है, कभी कभी 4 वायर, कभी कभी 5 वायर। तो जितना भी वायर रहेगा उतना ही ब्लूटूथ का जो स्पीकर है वो ख़राब होने की चांसेस कम हो जाएगा, क्योंकि खींचातानी में अक्सर ब्लूटूथ नेक बैंड का जो है ये वायर ख़राब हो जाता है। तो जितना अंदर वायर रहेगा और ये जितना मजबूत रहेगा उतना ही टूटने की चांसेस कम हो जाएगा। तो देखिए, हम आयरन के मदद से इस वायर को छील लेते। तो दोस्तों, दोनों साइड ही हमने छील लिया है। तो इसको ही इसके अंदर सेट करेंगे। तो कैसे करेंगे, ये थोड़ा मोटा है, सेट करना मुमकिन नहीं है। तो वही हम करके दिखाएंगे दोस्तों। और मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों, मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप 300 से अधिक वीडियो है दोस्तों, वो देख सकते हो और देख के उसका लाभ उठा सकते हो दोस्तों। कुछ ना कुछ ज़रूर आप लोगों को सीखने को मिलेगा। आप काम करते हो या नहीं करते हो दोस्तों, देखने के बाद आप घर बैठ के भी आप रिपेयर कर सकते हो थोड़ा थोड़ा। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो देखिए, ये जो ईयरफोन का जो मेन कॉर्ड है दोस्तों, इसका जो वायर रहता है, तो ये वायर क्या होता है दोस्तों, अच्छे से सोल्ड नहीं होता है। तो इसको सोल्ड करने के लिए आप इसमें थोड़ा पेस्ट लगाइए और इस वायर का जो एंड है दोस्तों, वही से इसको सोल्ड कीजिए एकदम सीधे से। तो ये आसानी से सोल्ड हो जाएगा। आप इसका बॉडी में सोल्डर लगाओगे तो वो सोल्डर नहीं पकड़ेगा। तो हमने दोनों वायर को सोल्डर लगा दिया है। अभी ये देखिए, हम ब्लूटूथ बोर्ड में एक वायर को जोड़ रहे हैं। तो स्टेप बाय स्टेप इसको रिपेयर करेंगे। तो ये देखिए, एक को जोड़ दिया है, दूसरा जो है दोस्तों, ये देखिए बोर्ड में हम दूसरा भी इस वायर को जोड़ देंगे। तो बहुत ही आसान है दोस्तों। आप 2-4 बार वीडियो को देख लोगे और खुद ट्राई करोगे तो आसानी से हो जाएगा, उतना भी मुश्किल नहीं, सिर्फ समझने की बात है। तो ये देखिए, हमने लगा दिया है। अब थोड़ा सा हम मास्किंग टेप को लेंगे और इस वायर को ऐसे करके हम इंसुलेट कर देंगे कि आगे जाके दोनों वायर शॉर्ट ना हो। तो ये देखिए, बहुत ही आसान है, हमने कर दिया है। अब ये आसानी से सेट हो जाएगा। लेकिन दोस्तों, इसका लॉक भी बनाना है, नहीं तो खींचातानी में निकल सकता है। तो हम इसका लॉक बनाएंगे, दोनों वायर में ही लॉक बनाएंगे। तो लॉक कौन चीज़ से बनाएंगे दोस्तों, जो कि IN4007 जो डायोड रहता है दोस्तों, उसका लेग थोड़ा सा मोटा रहता है और मजबूत भी रहता है और लचीला भी रहता है दोस्तों। तो उससे आप आसानी से इसका लॉक जो है बना सकते हो। ये देखिए, आपके सामने ही मैं बना के दिखाऊंगा और आप लोग देख लीजिए कैसे इसको बनाना है। हम ऐसे करके इसको हेडफोन के वायर के ऊपर इस जो डायर है, इसका जो वायर को हम अच्छे से एक एक पाक बना लेंगे घुमा के। ये देखिए, ऐसे करके ये बहुत ही मजबूती से टिका रहेगा दोस्तों, खुलेगा नहीं। उसके बाद ये देखिए, हम काट देंगे और प्लास के मदद से हम थोड़ा सा इसको दबा देंगे। तो एक लॉक मेरा बन गया है और दूसरा लॉक भी बनाना है इसका।
तो भी हम ये देखिए सेम टाइप है दोस्तों, जैसे वो लॉक बनाया है ये भी लॉक बनाएंगे। तो इससे क्या होगा, ये आसानी से आप बना सकते हो और हाथ से भी इसको मोड़ सकते हो और आसानी से आपका इसको खोल भी सकते हो दोस्तों। ये देखिए इसको प्लास की मदद से इसको भी हम दबा देंगे। तो मेरा आधा काम तो हो गया दोस्तों। आप इसको आसानी से सेट कर सकते हैं और दिक्कत आएगा आगे जाके दोस्तों, जो कि स्पीकर में हम कैसे डालेंगे वो भी दिखाएंगे दोस्तों। क्योंकि स्पीकर का जो छेद है जहाँ से वायर रहता था पहले वाला, वो तो बहुत ही पतला सा वायर था दोस्तों। तो उसमें हम कैसे डालेंगे तो वीडियो को आगे देखते रहिए। बहुत ही इंटरेस्टिंग है दोस्तों ये वीडियो। ये देखिए ये मजबूती से अटक गया, ये अभी खुलेगा नहीं आसानी से। तो कोई भी दोस्तों सस्ता वाला हो या दामी वाला हो, आप उसमें ऐसे अपग्रेड करके इसका वायर को लगा सकते हो और अपने मन चाहे कलर का लगा सकते हो। तो इसमें कस्टमर ने बोला है मैं सफ़ेद वाला वायर लगा दिया, आप चाहे तो नीला हरा ब्लू जितना भी चाहो आप उसको लगा सकते हो। क्योंकि हम ब्लूटूथ ईयरफोन का जो मेन कॉर्ड है उसी को लगाते हैं। अगर कोई जो कोई ईयरफोन कट जाता है या ख़राब हो जाता है, उसका मेन कॉर्ड ही पिन के तरफ से ख़राब हो जाता है दोस्तों, तो बाकी वायर सही रहता है, वैसे आप काट के इसको लगा सकते हो। तो देखिए आप दोस्तों ये स्पीकर का खोलने के टाइम पे आप स्पीकर को पकड़ के मत खींचो, नहीं तो स्पीकर का वायर टूट जाता है। तो आप इसको वायर से पकड़ के ही बाहर खींचो और ये स्पीकर से आप वायर को खोलने के लिए सोल्डर आयरन यूज़ मत करो। यही से वायर को काट दो दोस्तों। आप देखिए स्पीकर में वायर तो नहीं जाएगा। अब हम क्या करेंगे, काटर के मदद से इस प्लास्टिक को काट देंगे। तो लॉक को थोड़ा सा काट दिया है हमने। आप इसको जो छेद है दोस्तों इसको थोड़ा हम नाइफ की मदद से थोड़ा सा बड़ा कर लिया है, आप एक बार देख लेंगे। ये देखिए हम थोड़ा सा इसको अपने हिसाब से इसको छेद को थोड़ा सा बड़ा कर लीजिए जहाँ से वायर जा सके अंदर। ये देखिए इसमें थोड़ा सा टाइट भी रहेगा और मजबूत भी रहेगा। ये देखिए ये अंदर चला गया है। अब हम क्या करेंगे, ट्वीज़र के मदद से इसको पकड़ के हम बाहर खींच लेंगे वायर को। तो यहीं पे भी एक लॉक हमको लगाना पड़ेगा दोस्तों। वो लॉक हम वही IN4007 डायट का जो लेग है दोस्तों उससे ही बनाएंगे। ये देखिए हमने बाहर निकाल लिया। अब इसमें वैसे ही हम लेग को लगा देंगे, लॉक को लेग को काट के। उसके बाद स्पीकर को सोल्ड करके इसके अंदर डाल देंगे। ये देखिए ये वाला मेरा हो गया है। अभी दूसरा जो है दोस्तों उसको भी हम दिखाते हैं। ये देखिए दूसरा स्पीकर है, इसको आप ऐसे नाइफ के मदद से खोल लीजिए। थोड़ा थोड़ा करके इसका चारों साइड में घुमाने से स्पीकर खुल जाता है। आप देखो स्पीकर को मत खींचो क्योंकि वायर टूट जाएगा। स्पीकर का वायर बहुत ही नाजुक होता है दोस्तों। आप कटर के मदद से इसको काट लो, जितना भी कम हो दोस्तों इसमें आयरन को यूज़ करो। क्योंकि हीट के कारण इसका पिछले वाला जो ग्लू से चिपका रहता है जो प्लेट वो खुल जाता है, नहीं तो इसका बारीक वाला जो वायर है वो टूट जाता है। तो ये देखिए आप इसका छेद को थोड़ा थोड़ा करके बड़ा कर लो जहाँ से वायर को हम डाल सकेंगे दोस्तों, क्योंकि वायर थोड़ा मोटा है। ये देखिए इसके अंदर अभी ऐसे करके हम डालेंगे। इस छेद से वायर को हम थोड़ा सा टाइट है लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, आप खींचोगे तो ये अंदर चला जाएगा। आप ट्वीज़र के मदद से इसको भी हम खींच के बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए, और ये देखिए दोस्तों ये वायर इतना मजबूत हो गया, मैं इतना ज़ोर से भी खींच रहा हूँ ये टूट नहीं रहा है दोस्तों। इसके अंदर 3 वायर है, 4 वायर का भी मिलता है, 5 वायर का भी मिलता है। जितना भी वायर होगा दोस्तों वो उतना ही मजबूत होगा।
ख़राब नहीं होगा। अगर 4 वायर रहता है दोस्तों तो 2-2 करके वायर आप सोल्ड कर सकते हो स्पीकर में। 5 वायर रहेगा तो एक साइड में 2 वायर, एक साइड में 3 वायर आप सोल्ड कर सकते हो। 6 वायर रहता है तो 3-3 करके आप इसका सोल्ड कर सकते हो। तो देखिए इस लॉक को हम ऐसे ही बना लेंगे। पहले वाला जो बनाया था इसके चारों दिशा में हम घुमा देंगे। 1 पाक या 2 पाक हम लगा सकते हैं दोस्तों इसके चारों तरफ। लगाने के बाद इसको कटर की मदद से काट लेंगे और प्लास की मदद से इसको हम थोड़ा सा दबा देंगे। ये देखिए अब हम स्पीकर के साथ इसका वायर को हम सोल्ड करेंगे। बहुत ही आसान है दोस्तों, आप घबराइए मत, आप ट्राई करोगे तो ज़रूर होगा। आपका अगर ब्लूटूथ नेक बैंड ख़राब हो जाता है तो आप घर बैठ के ही इसको रिपेयर कर सकते हो आराम से, उसका अपग्रेड करके। ये देखिए आप इसको आहिस्ता आहिस्ता करके वायर को हम खींचेंगे, आप ऊपर वाला ढक्कन को हम लगा देंगे। तो ये देखिए ये बिल्कुल सही हो गया। आप थोड़ा सा फेविक्विक लेंगे दोस्तों, ये बॉडी के ऊपर ऐसे करके घिस देंगे, ज़्यादा नहीं लगाएंगे, बाद में खोलने के लिए मुश्किल होगा। तो दोस्तों हमने घिस दिया है। अब फेविक्विक सूखने के बाद उसको ये देखिए नाइफ की मदद से ऐसे करके घिस दीजिए, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि इसके ऊपर काम हुआ है या फेविक्विक लगा हुआ है। ये दिखने में भी अच्छा रहेगा, आपको इसको रिपेयर करने के बाद पता भी नहीं चलेगा कि इसका रिपेयर हुआ है। ये देखिए ऐसे करके घिस दीजिए तो ये अच्छे से साफ़ हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा दोस्तों। ये देखिए तो दोस्तों मेरा ब्लूटूथ हेडफोन जो है वो अपग्रेड हो गया है। तो ओके, थैंक यू वाचिंग माय वीडियो।